साइड है इधर, अप साइड, बैक मोड़ो, ये बैक मोड़ो, स्पाइन ढीली लगा, सांस लेके छोड़ो, साइड में कहीं से नहीं सांस लेके छोड़ो, ढीला छोड़ो, कमर को ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, सीधे लेटो। ये हाथ पकड़ना है इनका, कैसे उधर पकड़ के रखो, बस थोड़ा सा ऐसे ही पकड़ के रखो, ढीला छोड़ो, कमर को ढीला छोड़ो, ठीक है। उल्टे ये तो बिल्कुल उल्टे देखो, एकदम उल्टे। इस साइड है ना सर, ढीला छोड़ो, पेट भी खराब रहता है कि इसका, 17 सालों का रहता है इसकी, उस हिसाब से इसकी हेल्थ का है। हाइट नहीं है, खाती नहीं। हाँ, पेट खराब रहता है इसकी, अभी भी ना भी है ये भी। अच्छा फिर ऐसे कमजोर होते हैं, फिर उनका पेट क्यों नहीं रहता? मेरे लड़की तो बिल्कुल ही ऐसी किसी का ज्यादा खराब होने की वजह से पेट बढ़ता है, वो रोटी एक खाती है, वो भी 1 घंटे में चबा एक ही खाती, फिर थक जाती है, मुझे नहीं खाऊंगी। हाँ, 1 रोटी खाती है, वो भी 1-1.5 घंटे में। तो उसका वेट कम है या ज्यादा है? उसका वेट बिल्कुल कम है, हल्की सी है, बाल नहीं है। तो कम लगती है। सीधे लेटो, साइड लेके खड़े हो, कोई भी साइड लेके खड़े हो सकता है। बैठ जाओ, बैठ चल के देख के आओ। देख के आओ पहले। दर्द हो रहा है तो नहीं हो रहा, ठीक है।